हेलो गाइस, फिट विद आयुर्वेदा में आज हम बनाएंगे बच्चों में कफ और कोल्ड के लिए होममेड ऑयल। सबसे पहले थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लेना है। उसमें डालेंगे लहसुन की कलियां, 4-5 लहसुन की कली, 2-3 कलियां लौंग और थोड़ी सी अजवाइन। सबको डाल के लहसुन का कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब फ्लेम को बंद कर देंगे और इस ऑयल को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। हमारा तेल ठंडा हो गया है, इसे छान लेंगे। इस तेल को सोने से पहले रात को बच्चों की चेस्ट, बैक, हाथ पैर के तलुओं पे अच्छे से लगा के सोना है। इससे बच्चों को सर्दी खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलेगा।